हाय फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? आई होप आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज मैं जिस मेडिसिन का रिव्यू करने जा रहा हूँ वह कोल्ड के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले मेडिसिन है। सर्दी के लिए इसे आमतौर पर इस्तेमाल किया जाता है। इस मेडिसिन का नाम सिनारेस्ट है। मेडिसिन का रिव्यू करूँ स्टार्ट। इसके पहले करूँगा आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आपको आ जाएँ और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिस ना करें। फ्रेंड्स, एक और रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, वीडियो को पूरा देखें, वीडियो को स्किप ना करें। स्किप करने से इसमें मिलने वाली जानकारी आपको कम हो सकती है, जिसलिए आपका इम्पोर्टेंस वीडियो देखने का कम हो सकता है। आइए रिव्यू को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आप सामने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यह एक सिनारेस्ट टैबलेट है। सिनारेस्ट टैबलेट को सेंचुर्स फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। आइए देखते हैं मेडिसिन के कंपोजिशन के बारे में। जैसा आप सामने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, पैरासीटामोल, फेनिलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरफेनरामाइन मेलेट के कॉम्बिनेशन वाली यह दवा है। यह दवा जैसे आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, पैरासीटामोल 500 mg। इसके अलावा इस मेडिसिन में फेनिलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड 10 mg और क्लोरफेनरामाइन मेलेट 2 mg की मात्रा में उपलब्ध होता है। इस मेडिसिन का प्रमुख इस्तेमाल सर्दी जुकाम के लिए किया जाता है। सर्दी जुकाम के लिए हेल्प करने वाली यह बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, इथिकल मेडिसिन है, ब्रांडेड मेडिसिन है और बहुत ही हेल्पफुल है। इस मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट की अगर बात की जाए तो यह मेडिसिन सिर दर्द, चक्कर आना, जी मिचलाना, पेट में दर्द होना इत्यादि साइड इफ़ेक्ट उत्पन्न करती है। अतः लेने के पहले डॉक्टर से सलाह अनिवार्य रूप से ले लें। सर्दी जुकाम के कभी कभी मामलों में सिर्फ इस टैबलेट से रिलीफ नहीं होता, इसलिए साथ में एंटीबायोटिक वगैरह भी देना पड़ता है। इसलिए सेल्फ मेडिकेशन ना करें, यह हार्मफुल हो सकता है। डॉक्टर से सलाह लें, उसके बाद ही मेडिसिन का इस्तेमाल करें। फ्रेंड्स, बस इस वीडियो में बस इतना ही है। ये एक छोटा सा वीडियो था। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल प्रमोट करने में प्लीज़ हेल्प करें। अभी तक के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। किसी अन्य टॉपिक के साथ बहुत जल्दी आपके सामने फिर उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए गुड बाय। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।